Hi everyone, so आज हम बनाने जाने वाले काढ़ा. So the ingredients which is required, यहाँ पे हमने लिया है, ये सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया है ब्लैक पेपर, काला मिर्च का पाउडर है. देन थोड़ा सा धनिया ले लिया है, गार्लिक, ओके, ये हो गया. दालचीनी है, लौंग है, एंड ये तुलसी के कुछ पत्ते हैं. लेमन एंड में स्क्वीज करने के लिए. दिस इज गुड. और उसके बाद है जिंजर ले लिया है एंड अनियन, एंड दिस इज कसकस. ओके, तो अभी हम स्टार्ट करेंगे काढ़ा बनाने. अभी हमने ले लिया है पानी थोड़ा ज़्यादा ले लिया. ऑलमोस्ट ये है 2 या 3 ग्लासेस है, छोटे छोटे 3 ग्लासेस है. तो पानी को बॉईल होने देते हैं पहले. तो पानी बॉईल हो रहा है. अभी सबसे पहले हम ऐड करेंगे इसमें गया जिंजर. सब जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आप ऐड कर लें इसमें. नेक्स्ट इज दालचीनी, धीरे धीरे तुलसी के पत्ते, ये गया धनिया. पानी को मैं थोड़ा स्लो कर लेती हूँ, कलर इससे आ रहा है. ये गया पेपर पाउडर, काला मिर्ची. आपके पास पाउडर नहीं है तो आप उसको क्रश करके डाल देना. उसके बाद जा रहा है नेक्स्ट इज अनियन हाफ ले लिया था मैंने. मैं इसको स्टिर कर देती हूँ थोड़ा सा. अनियन, कसकस भी डाल दिया इसमें. अगर अवेलेबल है तो आप डाल देना, इफ नहीं है तो यू कैन स्किप इट. गार्लिक डाल दिया, लहसुन, ओके. लेमन भी स्क्वीज कर दिया इसमें. ये गया टर्मरिक, स्लो कर देती हूँ गैस. टर्मरिक डाल देना आधा स्पून से थोड़ा ज्यादा. एंड द लास्ट इंग्रेडिएंट दैट इज गुड़, जैगरी डाल दिया. यस, जैगरी चला गया सारा. अब स्टिर कर ले इसको अच्छी तरह से और इसको अच्छे से बॉईल होने दे. यू कैन सी जो वाटर है वो हमने बहुत ज़्यादा कम करना है, मतलब तब तक उसको बॉईल होने दे. एंड ये सारा इंग्रेडिएंट्स तो चला गया इसमें. ये अच्छे से जो है बॉईल हो चुका है. अभी हम इसको स्ट्रेन करेंगे. इसको धीरे से जो है हम स्ट्रेन कर लेंगे. बहुत गर्म है, बी सेफ. बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से. It's done. रेडी हो गया है. तो आप इसको ज़्यादा ना पिए, मतलब टेक इट हाफ अ ग्लास. और नाइट में भी आप रख के जो है वो इंग्रेडिएंट्स को वापस से बॉईल कर सकते हो. सो यस, दैट्स रेडी एंड लेट्स ड्रिंक इट.